So, hello everyone. Good morning to all of you. On behalf of Dr. Subhash Technical Campus, I, Professor Hiren Ananwani, heartily invite all of you on today's webinar that is on the blockchain technology. We have with us a very intelligent personality, Mr. Neeraj Agnihotri, sir, from the TOPS Technologies. Neeraj sir has more than 5+ years of experience in IT industry. He is working on a web application and desktop application development in .NET Angular. So sir also has more expertise in the blockchain technology. Sir is working on the blockchain technology from the years. Apart from this, sir is working on the different technologies like iPhone, .NET, Angular and all that, and has a good amount of very excellent feedback on the training and the development across the country as well as abroad. So we are very fortunate to have Mr. Neeraj Agnihotri sir with us to deliver the session on the blockchain technology. So with this brief introduction, I would like to hand over the control to Mr. Neeraj sir to start the session. So over to you, sir. Thank you. Okay. Thank you, sir. Once again, thank you. Okay. And hi, my name is Neeraj Agnihotri. I am from TOPS Technology, right? And today's a webinar in blockchain technology, right? So before starting blockchain technology, I just want to introduce my organization, that is TOPS Technology and all, right? And then we discuss regarding what is blockchain and all, right? So basically, in blockchain technology, आप लोगों ने काफी सुना होगा कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है क्या, काफी कई कई जगह से सारी चीजें आई होगी, लेकिन देयर इज अ सो मच कंफ्यूजन रिगार्डिंग ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजीज, राइट? सो टुडे वी कवर ईच एंड एवरीथिंग की उसको हम सबसे पहले हम लोग उसका फंडामेंटल हिस्ट्री देखेंगे कि क्या है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, कैसे कैसे प्रोजेक्ट्स डेवलप कर सकते हैं, कौन कौन से टाइप्स के प्रोजेक्ट्स डेवलप कर सकते हैं, राइट? बहुत सारे लाइव एग्जांपल्स भी देखेंगे जहां पर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंटेड हो रही है, राइट? एंड आफ्टर दैट, कौन सी टूल्स एंड टेक्नोलॉजीज यूज करके हमें ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी प्रोग्रामेटिकली इंप्लीमेंट करना है, वो सारी की सारी चीजें हम लोग कवर करेंगे, राइट? सो लेट्स स्टार्ट विद दिस. फर्स्ट ऑफ ऑल, टॉप्स इज स्टैंड फॉर ट्रेनिंग आउटसोर्सिंग प्लेसमेंट सर्विसेज, राइट? इन basically TOPS has four vertical, that is a training department, that is a outsourcing department, that is a placement department, and last one is a study abroad, basically, right? So TOPS has four verticals. In training department, we provide the trainings in different technologies, like technology in the sense, like we have three verticals in training department, that is a designing, that is a software, and that is a networks, right? Hardware and networks, basically. In software development, we provide the different technology like Android, iOS, software testing, digital marketing, right? iPhone technology, .NET MVC, PHP, a lot of frameworks are there, so Laravel, Coordinators, right? So, and in JavaScript, we also provide the Angular and React, and as we'll also provide React Native and Flutter and all, right? So this is how it is software development side. So actually, which type of candidates is client, right, of our organization is most probably graduates and some professionals who wants to make our careers, right? So like that type of candidates are coming in our organization. We train like that type of candidate, as well as we also provide live project environments in which we also provide the platform in which we provide a live project environment to the final year students, as well as and undergraduate students who wants to join and wants to work with the live projects with us, right? So we have a welcome for those type of candidates coming in our centers. We provide the live scenario analysis, right? So this is how a software development side, right? Now, and in designing phase, we also have a two part, that is graphic design and web designings. In graphic design, we covered basically graphic related softwares and all, right? Photoshop, CorelDRAW, Illustrators, right? And in web designing, we also covered that is what HTML, CSS, Bootstrap and all, and Bootstrap framework and all, right? So this is graphic and web designings, right? And after that, third vertical is in that basically we covered
हार्डवेयर एंड नेटवर्क्स रिलेटेड कंटेंट, जैसे ए प्लस एन प्लस सी सी एन ए राइट, साइबर सिक्योरिटी, इथिकल हैकिंग्स, वी ऑल्सो प्रोवाइड द ट्रेनिंग्स राइट. सो लॉट ऑफ कैंडिडेट आर कमिंग इन आवर ऑर्गेनाइजेशन, वी ऑल्सो प्रोवाइड ऑनलाइन एज वेल एज टुडेस कोविड 19 इज गोइंग ऑन राइट. सो वी ऑल्सो प्रोवाइड ऑल दी सर्विसेज ऑनलाइन एज वेल राइट. सो दिस इज जस्ट अ सॉफ्टवेयर ट्रेनिंग डिपार्टमेंट. We have own development company. We are own developers. We have 150 plus developers that exist in Ahmedabad, right? We have a separate teams. They works in different domains. Like iPhone department is there, PHP department is there, web technology department is there, mobile technology department is there, digital marketing department is there, software testing department is there. A lot of candidates are in our organizations. That is basically 150 plus developers, right? So this is outsourcing department, right? And third one is a placement department in which we provide the placements. We have 3000 plus companies tie-ups. We are from last 12 years, right? And we train number of candidates and we also place number of candidates. So for placement, we are just discussing regarding, you know, some final year students are coming here and for work in the live projects. So if it is good and if it is best, then we also prefer to the our client's company for a job locations on all right. So this is how TOPS technology works. And last is a study abroad in which we provide the, you know, platform in which if the candidate are interested to go to the US, Canada, Australia, New Zealand, right, Europe countries, right. So we have a separate team for that. They provide each and everything related to that services and all right. So this is overall introduction about TOPS technology, right. Okay. So basically ये टॉप्स टेक्नोलॉजी का जस्ट मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया. अभी हम लोग मूव फॉरवर्ड होते हैं ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में. सो आई एम जस्ट शेयरिंग अ वन स्क्रीन राइट हियर. दिस इज यू सी हियर एंड आई अपॉन माय स्लाइड फर्स्ट ऑफ ऑल सो दैट यू कैन मोर क्लियर एंड मोर अटेंशन ऑन दैट. दिस इज परफेक्ट. सो बेसिकली ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है क्या, लेकिन मार्केट में सी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजीज के अलावा आजकल अभी आप लोगों को अगर देखा जाए तो बेसिकली बहुत सारी चीजें चल रही है मार्केट में. लाइक आप लोगों ने नाम सुना होगा, मशीन लर्निंग सुना है नाम, आप लोगों ने डेटा साइंस नाम सुना होगा. अभी ये सब मार्केट चल रहा है राइट. अभी PHP .NET जावा ये बहुत ही ओल्ड टेक्नोलॉजी हो गई. अभी इसमें जॉब लेना मतलब एक बहुत ही चैलेंजिंग टास्क होता है राइट. सो मार्केट में देखा जाए तो अभी ये सारी टेक्नोलॉजी चल रही है भाई. मशीन लर्निंग के साथ चीजें कैसे डन करना है, डेटा साइंस के साथ चीजें कैसे डन करना है, IoT टेक्नोलॉजी कैसे इंप्लीमेंट करनी है, और नाउ इसके रिलेटेड हमारे पास आती है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी. तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के साथ कैसे काम करना है. So, ये सारी की सारी मोस्ट पॉपुलर टेक्नोलॉजीज है. सो आई सजेस्ट यू टू चूज एनी वन ऑफ दीज टेक्नोलॉजीज एंड मेक योर करियर एज वेल. डेफिनेटली इट्स अ फ्यूचर मार्केट एंड प्रेजेंट मार्केट इज ऑल्सो देयर राइट. सो बेसिकली ये सारी टेक्नोलॉजीज है जो मार्केट में अभी चल रही है. तो जो आप अगर सपोज आप फाइनल ईयर में हो राइट, और अगर आपको कुछ ऐसा प्लान कर रहे हो कि मैं कौन से प्रोजेक्ट्स में काम करूं, कौन सी टेक्नोलॉजी चूज करूं, मेरा करियर किसमें होगा, सो आई एम प्रिफरिंग यू चूज द वेदर यू गो टू द डेटा साइंस टेक्नोलॉजी, डेटा साइंस, वेदर यू गो टू द मशीन लर्निंग, वेदर यू गो टू द ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, एंड वेदर यू गो टू द IoT बेस्ड टेक्नोलॉजीज एंड ऑल्स राइट. एंड वी ऑल्सो यू ऑल्सो प्रिफर द जावास्क्रिप्ट फ्रेमवर्क्स एंड ऑल्स राइट. सो लेट्स वी डिस्कस राइट. सो वी फोकस ऑन टुडेज ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजीज एंड ऑल्स राइट. सो बेसिकली ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है क्या राइट. सो सबसे पहले अपन हिस्ट्री की बात करते हैं कि ब्लॉकचेन है क्या. बेसिकली 1991 में कुछ रिसर्चर्स ने ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट की थी. जब उन लोगों ने ये टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट की थी तो उनका एक ही मोटिव था कि 1991 में उन लोगों ने ये थिंक किया था. अभी चल रहा है सन 2020 राइट. सो टोटली कितने हो गया, 30 साल पहले, 30 ईयर अगो दे थिंक कि हमें सारी की सारी चीजें डिजिटल रखना. डिजिटल चीजें कब हुई, अभी हुई है राइट. पहले तो नहीं था ऐसा राइट. सो बेसिकली उन लोगों ने 1991 में जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी इन्वेंट किया उसका पर्पस ये था कि जो मेरे रिकॉर्ड्स हैं, जो भी इंफॉर्मेशन है राइट, जो भी मेरे डिजिटल दस्तावेज हैं, ईच एंड एवरीथिंग विल बी आर डिजिटलाइज राइट. ऑन द बेसिस ऑफ दैट दे लॉन्च द ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी राइट. सो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इन्वेंट ये पॉइंट रख करके किया गया था, लेकिन उसका सही इस्तेमाल हो नहीं पाया. लैक ऑफ टेक्नोलॉजी, लैक ऑफ अवेयरनेस राइट. अब उसका सबसे पहला इंप्लीमेंटेशन जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का है वो है
बिटकॉइंस राइट दैट इंट्रोड्यूस इन 2008 एंड इंट्रोड्यूस करने वाला जो पर्सन है दैट इज संतोषी नाकामोटो राइट ये कोई एक पर्सन नहीं है अभी मतलब एक्चुअली में इसके साथ कैसा सीन हुआ था कि सन 2008 में संतोषी नाकामोटो नाम का कोई पर्सन ने ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में बिटकॉइंस का इम्प्लीमेंटेशन किया राइट और उसने अभी तक भी उसका ये पता नहीं है कि ये संतोषी नाकामोटो नाम का पर्सन कौन है राइट इसने टेक्नोलॉजी लॉन्च की बिटकॉइंस लॉन्च कर दिए बिटकॉइन नेटवर्क्स रेडी कर दिया बाय यूजिंग ब्लॉकचेन नेटवर्क्स राइट पर कुछ लोग ऐसा बोल रहे हैं कि ये जो संतोषी नाकामोटो नाम का जो पर्सन है ये कोई एक पर्सन नहीं है इसमें 3 से 4 कंपनीज के नाम मिल करके कोई बोला है कि मोटोरोला है कोई बोला है कि अलग अलग 3-4 कंपनियों का मिल करके इन लोगों ने ये नेटवर्क लॉन्च किया है राइट ये बिटकॉइंस लॉन्च किया है बिटकॉइंस के बारे में हम डिटेल में समझेंगे उससे पहले हम लोग देख लेते हैं कि बेसिकली ब्लॉकचेन है क्या राइट सो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी अगर मैं समझाऊं ना तो ब्लॉक्स मतलब क्या होता है इंफॉर्मेशन राइट and there is a one block that is a one information right then another block that is a one information and the information is binded by a chain that's why it is called blockchain technology ab ye information kaise hoti hai wo main aapko samjhane ki koshish kar raha hu like say suppose maan lo mere paas kuch 10 rupaye hain ya 100 rupaye hain say suppose ab ye 100 rupaye mere ko kahan se aaye suppose ye 100 rupaye mere paas aaye b person se right ab ye b person ke paas se 100 rupaye kahan se aaye to b person ke paas se 100 rupaye aaye suppose a person se paas kisse aaye a person ke paas se suppose kahin bank se aaye ya whatever kahin se bhi aaye to ye information is tarike ke records via blocks maintain hote hain to maine kitne blocks create kiye maine block a create kiya ki mera bank hai bank is a one block jahan se meri information aayi jahan se maine paise withdraw kiye wahan se mere paas a person kya hai that is another block a and after that there is a one chain another block b and there is another chain that is a block c राइट सो बेसिकली देखा जाए तो आपका जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है राइट कुछ इस तरीके की इंफॉर्मेशन से स्टोर करता है मैंने आपको बहुत क्लियरली बोल दिया मतलब ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में सपोज जैसा मैंने आपको बोला कि मान लेता हूं मैं आपको ऐसा अगर समझाने की कोशिश करूं ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी मान लेता हूं मुझे कोई एक लैंड परचेस करनी है अभी ट्रेडिशनल सिस्टम में चले जाता हूं मैं राइट ट्रेडिशनल सिस्टम में क्या होता है कि अगर मान लो मुझे कोई एक लैंड परचेस करनी है तो मेरे पास एक कोई प्रूफ होता है क्या मेरे पास कोई ना कोई एक तो प्रूफ होना चाहिए ना कि भाई ये लैंड मेरी है तो हम क्या करते हैं हम पब्लिक रजिस्ट्रार के पास जाते हैं कहां जाते हैं पब्लिक रजिस्ट्रार के पास जाते हैं पब्लिक रजिस्ट्रार के पास जाएंगे राइट तो वहां पर मुझे पता चलेगा कि भाई मतलब मेरे को एक दस्तावेज मिलेगा मुझे उससे प्रूफ रहेगा कि हाँ ये लैंड मेरी है या ये मकान मेरा है या मेरा होम मेरा है राइट अब मान लो ये मैं जो लैंड है सपोज मेरे पास कुछ इस तरीके का है मैं मुकेश से लैंड परचेस करने वाला ध्यान से समझना मेरी बात को मैं मुकेश से लैंड परचेस करने वाला हूं तो मुकेश के पास वो लैंड कहां से आई तो सपोज वो लैंड आई बी पर्सन से राइट अब ये बी पर्सन से लैंड कहां से बी पर्सन ने किससे परचेस की तो उसने बोला कि भाई ए पर्सन से परचेस की राइट सो इंफॉर्मेशन कैसे बनी ए टू बी बी टू मुकेश एंड मुकेश नाउ मेरा नाम नीरज अग्निहोत्री है सो राइट मैं वो लैंड परचेस करने वाला हूं देन अनदर एक ब्लॉक क्रिएट हुआ राइट सो बेसिकली कुछ इस तरीके से सिस्टम चल रहा है तो ट्रेडिशनल सिस्टम में क्या हो रहा है कि मेरे पास एक दस्तावेज है मेरे पास एक प्रूफ है कि मेरी ये लैंड है अब मान लो कोई एक अजय नाम का बंदा आता है और वो आपको वो ऐसा क्लेम करने की कोशिश कर रहा है कि ये जो लैंड आपने मुकेश से खरीदी है मुकेश से जो नीरज ने लैंड खरीदी है ये मुकेश से मैंने लैंड खरीदी है नीरज ने नहीं खरीदी राइट ऐसा होता है बहुत सारे आप देखोगे तो बहुत सारे ऐसे केसेस पेंडिंग पड़े होते हैं गवर्नमेंट्स के पब्लिक रजिस्ट्रार के यहाँ पर केसेस चलते रहते हैं कितने केसेस पेंडिंग होते हैं लोग ऐसे क्लेम कर देते हैं और इवन प्रूफ भी हो जाता है इट इज ऑल्सो प्रूव्ड बिकॉज कि वहां पर क्या हो सकता है कि मान लो अजय नाम का पर्सन है जो ये क्लेम करने की कोशिश कर रहा है कि जो मुकेश नाम के पर्सन से जो नीरज ने जमीन खरीदी है वो मैंने खरीदी है राइट और वो कैसे प्रूफ कर पाएगा क्योंकि वो ये भी हो सकता है कि मान लो अच्छा अमीर हो उसके पास अच्छे खासे पैसे हो राइट तो वो क्या करेगा वो यहां पर सिंपली क्या करने वाला है वो बेसिकली क्या करेगा कि पब्लिक रजिस्ट्रार में जाकर के जहां पर इंफॉर्मेशन स्टोर्ड है कंप्यूटर में या कुछ भी दस्तावेज में वो दस्तावेज को चेंज भी करवा सकता है राइट या सपोज 10 कंप्यूटर में वो इंफॉर्मेशन स्टोर्ड है तो 10 कंप्यूटर में जाके चेंज करवा सकता है क्योंकि पैसे देकर के चेंज हो सकता है क्योंकि यहां पर पब्लिक रजिस्ट्रार इज अ वन ऑर्गेनाइजेशन जहां पर मैन्युअली एक पर्टिकुलर ऑथराइज पर्सन है जो इस चीज को हैंडल कर रहा है राइट यहां पर कोई ऑटोमेटेड सिस्टम नहीं है राइट तो यहां पर ये एरर आने की पॉसिबिलिटी है
एरर आने की पॉसिबिलिटी क्या है कि एक्चुअल में मेरे पास तो प्रूफ है, मेरे पास तो सपोज एक एक बुक की कॉपी है, राइट, मैं जाकर के सामने रखूंगा कि ये दिस इज द प्रूफ, पर सामने वहां पर ये दिखाएगा कि नहीं, ये जो लैंड आपने परचेस की है ये तो मुकेश की है, क्योंकि मुकेश ने उसको पैसे लेकर के उसको चेंज भी करवा सकता है, देयर इज अ वन पॉसिबिलिटी, बिकॉज इट इज मैनेज बाय अ पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन, राइट। सो ब्लॉक, अगर मेरा ये सिस्टम, ये पब्लिक रजिस्ट्रेशन सिस्टम अगर ब्लॉक चेन इंप्लीमेंटेड होगा तो ये पॉसिबिलिटी खत्म हो जाएगी। ये कैसे खत्म हो जाएगी वो मैं आपको सब चीजें डिटेल में समझाता हूं, राइट। सो ब्लॉक चेन क्या होता है, ब्लॉक चेन इज अ नेटवर्क, मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स आर कनेक्टेड टू ईच अदर, राइट। मतलब ऐसा होता है कि एक कंप्यूटर है, ऐसे बहुत सारे मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स होते हैं, इन मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स के नेटवर्क्स को बोला जाता है ब्लॉक चेन, राइट। सो होगा क्या, और हर एक कंप्यूटर के पास हर इंफॉर्मेशन स्टोर होगी, पहली चीज तो ये है, राइट। सपोज मान लो 10 कंप्यूटर है, तो सपोज एक कंप्यूटर बंद भी हो गया तो बाकी के 9 कंप्यूटर प्रॉपर चलने वाले हैं, राइट। तो यहां पर क्या होने वाला है कि जो इंफॉर्मेशन है हर एक कंप्यूटर में स्टोर होने वाली है, मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स में स्टोर होने वाली है। दूसरी एक इंपॉर्टेंट चीज यहां पर है कि जो ब्लॉक चेन नेटवर्क होता है उसको कोई ऑर्गेनाइजेशन या कोई पर्टिकुलर अथॉरिटी मैनेज नहीं करने वाली है, ये ऑटोमेटेड प्रोसेस होती है। मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स होते हैं, इसके पीछे कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं होता। मैं सारे क्वेश्चंस के आंसर वन बाय वन दूंगा कि भाई मिलियंस ऑफ कंप्यूटर होते हैं तो मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स को चलाने वाला तो कोई ऑर्गेनाइजेशन होगा ना, तो सारे के सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको मैं दूंगा, जस्ट आप वन बाय वन स्टेप बाय स्टेप समझते जाइए चीजों को, राइट। सो बेसिकली जैसा मैंने आपको बताया कि अगर मेरा ये पब्लिक रजिस्ट्रार जो सिस्टम है, राइट, जो रजिस्ट्री होने वाला सिस्टम है, अगर मैं इसको ऑटोमेटेड कर दूं, राइट, मतलब अगर मैं इसको ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में इंप्लीमेंट कर दूं तो मेरी जो इंफॉर्मेशन है, जस्ट सपोज, तो ये इंफॉर्मेशन कैसे होगी, अभी मेरे पास जो रिकॉर्ड था वो किस तरीके का था कि सपोज मैंने ए से बी ने परचेस किया, बी से मुकेश ने परचेस किया, मुकेश से नीरज ने परचेस किया। अब ये जो इन ब्लॉक्स और चेन बनी, ये इंफॉर्मेशन में अगर मैं ब्लॉकचेन नेटवर्क में ब्रॉडकास्ट कर दूं तो जो मुकेश नाम का बंदा है वो ऑलवेज फेल हो जाएगा, वो कभी प्रूफ ही नहीं कर पाएगा कि ये जो लैंड है, राइट, ये लैंड जो है ये मुकेश की है इंस्टेड ऑफ नीरज, बिकॉज वहां पर इंफॉर्मेशन चेंज ही नहीं होगी, बराबर। ब्लॉकचेन का एक रूल है, ब्लॉकचेन का रूल क्या है कि आप बीच में कोई इंफॉर्मेशन चेंज नहीं कर सकते, बीच में कोई ब्लॉक ऐड नहीं कर सकते, राइट। मेरा जो रिकॉर्ड था वो क्या था, ए टू बी था, राइट, बी टू सी था और सी टू नीरज है, ये मेरा रिकॉर्ड है, राइट। अब मुकेश ये दावा करने की कोशिश कर रहा है, राइट, कि ये लैंड मेरी है, मतलब जो सॉरी अजय ये दावा करने की कोशिश कर रहा है कि ये लैंड मेरी है, मतलब जो इंफॉर्मेशन है, राइट, वो मुकेश टू नीरज के जगह में वो अजय टू नीरज करना चाहता है, राइट, जो कि पॉसिबली नहीं है। ब्लॉकचेन का रूल है कि हम बीच में ब्लॉक ऐड नहीं कर सकते हैं। हाँ, नीरज किसी एक पर्सन को, अगेन सपोज कोई एक रमेश नाम का पर्सन आया, उसको वो जमीन दे सकता है, तो वो एक अलग अदर इंफॉर्मेशन स्टोर हो जाएगी। मतलब ब्लॉकचेन का रूल है कि हम बीच में कोई ब्लॉक ऐड नहीं कर सकते हैं, राइट। दूसरी चीज, ये इंफॉर्मेशन मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स में चेंज होगी, वो एक कंप्यूटर में चेंज करेगा तो वो चेंज ही नहीं करने देगा, क्योंकि यहां पर कुछ क्रॉस वेरिफिकेशंस का प्रोसेस होता है, राइट। सपोज एक कंप्यूटर ने कोई इंफॉर्मेशन चेंज की है ना, तो उसको मिलियंस ऑफ कंप्यूटर वैलिडेट करेंगे। वैलिडेट ऐसे करेंगे कि मान लो मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स के अंदर किस तरीके से रिकॉर्ड पड़ा हुआ है, ए टू बी है, बी टू सी है और सी टू नीरज है, ये मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स में पड़ा हुआ है, राइट। अब मुकेश आया, मुकेश ने वो इंफॉर्मेशन चेंज करने की कोशिश की, एक तो चेंज होगी नहीं, अगर वो चेंज करने की कोशिश कर रहा है एक कंप्यूटर के अंदर, तो क्या होगा कि एक कंप्यूटर के अंदर उसने ऐसा कर दिया कि नीरज वाला जो नोड है मुकेश से, वो अजय से ऐड कर दिया, मतलब मुकेश टू अजय हो गया, मुकेश टू नीरज की जगह में, राइट। तो होगा क्या, ब्लॉक चेन नेटवर्क उसको, एक तो वो ब्लॉक को ऐड नहीं करने देगा, क्योंकि सबके पास इंफॉर्मेशन क्या है, मुकेश टू नीरज है इंस्टेड ऑफ अजय टू नीरज, तो वो जितने भी कंप्यूटर्स होंगे वो सब उसको ब्लॉक कर देंगे सिस्टम को, राइट। मतलब वो जो पर्टिकुलर मशीन है जिसमें वो इंफॉर्मेशन चेंज करने की कोशिश कर रहा था, वो चेंज ही नहीं करने देंगे, क्योंकि ब्लॉक चेन नेटवर्क में ये पूरी की पूरी प्रोसेस ऑटोमेटेड होती है, और अगर एक इंफॉर्मेशन एक कंप्यूटर में चेंज हुई है तो बाकी की इंफॉर्मेशन को चेंज करने के लिए 100% नेटवर्क उसको वैलिडेट करेगा कि क्या वाकई में ये इंफॉर्मेशन वैलिड है। अगर वैलिड है तो वो जो चेंज है वो मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स में एक साथ हो जाएगा।
दिस इज द वर्क हाउ ब्लॉकचेन वर्क राइट। अभी ब्लॉकचेन वर्क कैसे करता है वो मैं समझाता हूँ राइट। मान लो अभी हमारे पास कुछ रिकॉर्ड ऐसा था कि ए टू बी है, बी टू मुकेश है, मुकेश टू नीरज है, ये हमारा है। अब ये ब्लॉक कैसे क्रिएट होते हैं वो मैं बताता हूं। अब नीरज को किसी रमेश नाम के पर्सन को लैंड देनी है तो वो क्या करेगा, वो सिंपली क्या करेगा, एक रिकॉर्ड बनाएगा, मतलब एक ऐसा बोल सकते हैं कि इंक्रिप्टेड की जनरेट होगी, दैट इज हैश वैल्यू राइट। मतलब यहां पर जो भी ट्रांजेक्शन होता है या जो भी ट्रांजेक्शन होगा उसको उसको हम एक हैश वैल्यू से इंक्रिप्ट कर देंगे राइट। तो ट्रांजेक्शन क्या हुआ, ट्रांजेक्शन ये हुआ कि नीरज अभी रमेश को जमीन बेचने वाला है, तो दिस इज वन ट्रांजेक्शन राइट। तो अभी एक रमेश वाला जो ब्लॉक है जो नीरज से ऐड होने वाला है राइट। तो होगा क्या यहां पर कि यहां पर जो ये ब्लॉक ऐड होने वाला है ना, तो उसके लिए एक हैश वैल्यू जो 256 बाइट्स की एक हैश वैल्यू होगी, वो हैश वैल्यू इंक्रिप्टेड होगी और वो हैश वैल्यू नेटवर्क में ब्रॉडकास्ट होगी राइट। अब ये ट्रांजेक्शन सक्सेसफुल कैसे होगा वो मैं आपको बता रहा हूं राइट। अब ये जो ब्लॉकचेन का जो नेटवर्क है जिसमें मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स हैं राइट, वो सारे के सारे क्या होंगे राइट, वो जो ब्लॉक को हमने ब्रॉडकास्ट किया, मतलब ये ट्रांजेक्शन हुआ राइट, अगर ये ब्लॉक ब्रॉडकास्ट होगा इसमें इंक्रिप्टेड वैल्यू होगी, वो इंक्रिप्टेड वैल्यू मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स, सभी के सभी कंप्यूटर्स लगे होंगे उस ब्लॉकचेन नेटवर्क में जो नया ब्लॉक ऐड हुआ है उसको डिक्रिप्ट करने के लिए, जो हैश वैल्यू है डिक्रिप्ट होगी। मतलब उसमें रूल ऐसा है कि अगर वो वैल्यू डिक्रिप्ट हो जाती है राइट, तो वो ट्रांजेक्शन सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। तो इसमें होगा क्या कि जैसे ही मैंने ये दस्तावेज, जैसे ही ये दस्तावेज ऐड हुआ, मतलब ये ब्लॉक एक ऐड हुआ, ब्लॉक एक ब्रॉडकास्ट हुआ, वो ऑटोमेटिकली क्या करेगा, जितने भी कंप्यूटर्स हैं वो सभी कंप्यूटर्स उसको वैलिडेट करने में लगेंगे, मतलब उसको डिक्रिप्ट करने में लगेंगे। डिक्रिप्ट में से सपोज उसमें से एक कंप्यूटर, क्योंकि डिक्रिप्ट तो करेगा तो एक ही, लगेंगे सब मिलियंस ऑफ कंप्यूटर, उसमें से जो सबसे पहले उसको डिक्रिप्ट कर लेगा, वो हैश वैल्यू को जो सबसे पहले डिक्रिप्ट कर लेगा, वो कंप्यूटर बाकी के नेटवर्क को बताएगा कि मैंने इसको डिक्रिप्ट कर लिया है। नाउ अभी रिवर्स प्रोसेस होगी, क्योंकि एक कंप्यूटर ने उसको डिटेक्ट कर लिया है, एक कंप्यूटर ने उसको डिक्रिप्ट कर लिया है, तो क्या करेगा, ये जो कंप्यूटर है ये बाकी के मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स को बताएगा कि मैंने इसको डिक्रिप्ट किया है, नाउ यू कैन वैलिडेट इट राइट। तो अनदर जो मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स हैं वो सारे के सारे अगेन उसको वैलिडेट करेंगे कि क्या इसने जो डिक्रिप्ट किया है इज इट ओके राइट। अगर उसमें से 50% नेटवर्क ऐसा बोल रहा है कि हाँ इट इज ओके, देन ये जो ब्लॉक अभी एक कंप्यूटर में के रिकॉर्ड में स्टोर था वो सारा का सारा हरेक पूरे के पूरे मिलियंस ऑफ कंप्यूटर में जाकर के सेट हो जाएगा। नाउ द इंफॉर्मेशन विल बी ए टू बी, बी टू मुकेश, मुकेश टू नीरज एंड नीरज टू रमेश। तो ये इस तरीके से इंफॉर्मेशन चलती है, इस तरीके से ब्लॉकचेन नेटवर्क वर्क करता है। आई थिंक आपको कुछ 10% या 20% समथिंग कुछ समझ में आया होगा राइट। अपन और एग्जांपल लेके समझते हैं राइट। अब अपन ऐसा अज्यूम करते हैं कि मान लो आप ब्रांडेड शूज लेते हो, अच्छे खासे ब्रांडेड शूज हैं राइट आपके। कुछ लोगों का शौक होता है कि भाई मैं ब्रांडेड चीज ही पहनूंगा राइट, पर उनको पता नहीं होता कि ब्रांडेड एक्चुअल में ये है कि नहीं है। मुझे भी नई चीजें पता होंगी, क्या मैं फर्स्ट टाइम अगर कोई भी चीज ले रहा हूँ और कंपनी का नाम लिखा होगा राइट, तो मैं ऐसा समझ जाऊंगा ये ब्रांडेड है। पता नहीं आपको मार्केट में कुछ बहुत सारी डुप्लीकेट ऐसी कंपनियां होती है जो कि ऑलरेडी राइट ऐसा लगे कि ये ब्रांडेड ही शूज है पर एक्चुअल में ब्रांडेड नहीं होता है। अगर मेरा ये पूरा मार्केट, अगर ये मेरा ये पूरा सिस्टम ब्लॉकचेन इंप्लीमेंटेड हो जाएगा तो होगा क्या। सपोज मैं शॉप में खड़ा हूं राइट, अब मुझे किसी ने ये शूज मुझे दिखाया, अब मुझे ये शूज को वैलिडेट करना है कि ये जो शूज है राइट ये एक्चुअल में वैलिड है, ब्रांडेड है, ब्रांडेड कंपनी का ही है कि नहीं है, वो सारा का सारा राइट। तो उसको मैं कैसे वैलिडेट कर सकता हूं, अगर मेरा ये सिस्टम पूरा ब्लॉकचेन इंप्लीमेंटेड हो जाएगा तो मैं क्या करूंगा, मेरे पास एक मोबाइल होगा जिसमें मैं क्यूआर कोड पड़ा होता है ऑलरेडी, आज सबको पता है क्यूआर कोड्स के थ्रू हम लोग वर्क करते हैं। मैं क्यूआर कोड से स्कैन करूंगा, जैसे कभी स्कैन करूंगा वैसे मुझे पता चलेगा कि ये जो है ब्रांडेड शूज है, ये शूज किस डीलर से आया हुआ है राइट। दिस इज द वन इंफॉर्मेशन, तो मुझे पता चलेगा ये जो शूज है ये एक्स डीलर से आया है राइट। अब ये जो एक्स डीलर है, ये एक्स डीलर के पास से शूज कहां से आया ये शूज, तो उसने बताया भाई ये एक्स डीलर है, ये शूज आया वाई डीलर के पास से। अब वाई डीलर के पास से ये शूज कहां से आया, तो वहां से पता चला कि भाई ये वाई डीलर जो है इसके पास शूज डायरेक्ट कंपनी से आया है
like that we can validate it whether this shoes is branded or not. पर उसके लिए आपको ये सिस्टम पूरा का पूरा ब्लॉकचेन इंप्लीमेंटेड होगा, तो जितनी भी वायलेटेड चीजें हैं वो खत्म हो सकती है. मेडिसिन की मैं बात करूं, हम लोगों को मेडिसिन की इतनी ज्यादा नॉलेज होती नहीं है, राइट? डॉक्टर ने जो भी लिख दिया हमने वही मेडिसिन दे दी, राइट? मार्केट में हमने वही मेडिसिन दे दी, राइट? उसमें हमने ज्यादा कुछ ज्यादा उसमें पता नहीं होता है. हो सकता है बहुत सारी डुप्लीकेट कंपनीज की मेडिसिन हम खा रहे हो, उसका साइड इफेक्ट भी होता है, हमको पता भी नहीं चलता है, बहुत सारी चीजें हैं, हो जाती है. तो अगर ये सिस्टम पूरा का पूरा ब्लॉकचेन इंप्लीमेंटेड होगा तो मैं वहीं पर ही मेडिसिन को स्कैन करूंगा. स्कैन करने के बाद मुझे तुरंत पता चलेगा ये कौन सी कंपनी की है, कौन सी ब्रांड की है, ये डीलर के पास कहां से आई, कौन से डीलर के, इस डीलर, अब बी डीलर से अगर आई तो बी डीलर के पास से कहां से आई. इस तरीके की सारी इंफॉर्मेशन आपको आपके सिस्टम के अंदर या आपके मोबाइल्स के अंदर मिल जाएगी, जिससे आप प्रॉपरली वैलिडेट कर पाओगे, बराबर? तो दीज आर द प्रोजेक्ट दैट आई एम टेलिंग यू, राइट? इस तरीके के आप कुछ प्रोजेक्ट्स बना सकते हो इस तरीके की इंफॉर्मेशन. दूसरी चीज, आपके माइंड में ये चल रहा होगा कि ये यार इंफॉर्मेशन तो कोई भी चेंज कर ही सकता है ना, डेटाबेस तो होगा ही ना. तो मैं आपको क्लियरली बता दूं कि ये जो सिस्टम होता है ये पूरा का पूरा ऑटोमेटेड वर्क करता है, राइट? इसको वैलिडेट करने का, इसको चेंज करने का कोई अथोराइज पर्सन नहीं है. ये पूरे के पूरे सिस्टम ऑटोमेटेड प्रोसेस होती है, इसीलिए ये बहुत ज्यादा सिक्योर टेक्नोलॉजी मानी जाती है. इसको हैक करना पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि इसके मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स हैं. एक कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन चेंज हुई, दूसरे कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन आपने, या दो कंप्यूटर बंद भी हो गए या हैक हो गए, राइट? उससे नेटवर्क को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, राइट? तो इस तरीके से आप कर सकते हो, जैसा मैंने आपको बताया, राइट? दूसरी चीज, ये जो सिस्टम है ये टोटली फॉल्ट टॉलरेंट है. फॉल्ट टॉलरेंट का मतलब ये होता है कि अभी का सिस्टम कैसे होता है बैंकिंग में, कि मान लो हम लोग कहीं बैंक में जाते हैं, कभी कभी कैसा होता है सर्वर डाउन होता है, तो हम लोग क्या बोलते हैं, भाई यहाँ सर्वर डाउन है, आज नहीं काम होने वाला है, राइट? ब्लॉकचेन में ऐसा कोई सिस्टम ही नहीं है, राइट? राइट, इसमें टोटली आपका ऑटोमेटेड है, राइट? इसमें अगर 10 कंप्यूटर भी खराब हो गए, 20 कंप्यूटर भी खत्म हो गए, उससे नेटवर्क को कोई बेनिफिट, उससे कोई डिसएडवांटेज नहीं है, राइट? हाँ, ये ब्लॉकचेन नेटवर्क तभी वर्क करेगा जब पूरी दुनिया का इंटरनेट बंद हो जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है, राइट? तो ये चीज है ब्लॉकचेन. नेटवर्क ऑलवेज विनिंग चलने वाला है, राइट? इसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, राइट? सो दिस इज ओवरऑल बेसिकली, ओके? सो लाइक यूनिवर्सिटीज में आप जाओगे, मैं और एग्जांपल आपको देता हूं, जैसे बहुत सारे गवर्नमेंट्स होती है, गवर्नमेंट्स को मान लो अभी किसी बंदे को अगर से सपोज कुछ अभी कितना COVID-19 चल रहा है, राइट? तो यहाँ पर क्या होता है कि सपोज गवर्नमेंट को किसी डायरेक्ट जो पर्सन है या कोई विलेजर्स है, राइट, उसको मुझे कुछ पैसे देने हैं गवर्नमेंट को, तो क्या करेगा, पहले स्टेट में आएंगे, स्टेट से डिस्ट्रिक्ट में आएंगे, डिस्ट्रिक्ट से पंचायत में आएगा, राइट? इतनी सारी मतलब अलग अलग वाया से आता है, राइट? और उसको कितने पैसे मिलेंगे गवर्नमेंट को भी नहीं पता, और उसको भी नहीं पता कि उसको कितने मिलेंगे, राइट? तो ये चीजें हैं. अगर ये चीज ब्लॉकचेन इंप्लीमेंटेड हो जाए, अगर ये पूरा का पूरा नेटवर्क ब्लॉकचेन इंप्लीमेंटेड हो जाएगा, तो होगा क्या, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, डायरेक्ट उसके मोबाइल में पैसे ट्रांसफर कर सकती है. हालांकि अभी गवर्नमेंट है नहीं. सी, इसमें ब्लॉकचेन में होता क्या है, अभी आपको जो समय आपको बिटकॉइंस के बारे में बताऊंगा मैं, तो बिटकॉइंस में क्या होता है कि आप डायरेक्ट एक पर्सन किसी दूसरे पर्सन को डायरेक्ट पैसे या अमाउंट ट्रांसफर कर सकता है, या बिटकॉइंस ट्रांसफर कर सकता है, वहां पर थर्ड पर्सन नहीं है. अभी का जो ट्रेडिशनल मार्केट है उसमें क्या हो रहा है कि मैं अगर किसी दूसरे पर्सन को कुछ पैसे ट्रांसफर करता हूं, तो मेरा यहां पर थर्ड पार्टी क्या है, बैंक. ट्रस्टेड पर्सन क्या है, बैंक, राइट? तो यहां पर मैं क्या करूंगा, मैं बैंक में जाके जमा करूंगा, बैंक से वो बैंक क्या करेगा, उसके अकाउंट में डाल देगा. तो यहां पर ब्लॉकचेन में ये जो थर्ड पर्सन है ना, ये बैंक है, ये बैंक भी खत्म हो जाने वाला है. यहां पर डायरेक्ट एक पर्सन किसी दूसरे पर्सन को डायरेक्ट अमाउंट ट्रांसफर कर सकता है, डायरेक्ट बिटकॉइंस ट्रांसफर कर सकते हैं, राइट? अभी क्या होता है कि हम लोग सपोज कुछ ट्रांजेक्शन्स करते हैं, तो ट्रांजेक्शन का हमें कुछ चार्ज उसको थर्ड पर्सन को देना पड़ता है, बैंक को देना पड़ता है, बराबर? ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में जो बिटकॉइन इंप्लीमेंटेड हुआ है उसमें कुछ ऐसा नहीं है. आप डायरेक्टली पैसे ट्रांसफर कर सकते हो, राइट? सपोज आप, और एक ट्रांजेक्शन को मुश्किल से मुश्किल कंप्लीट होने में 15 मिनट लगते हैं, 10 से 15 मिनट का टाइम लगेगा, क्योंकि वो ट्रांजेक्शन होगा, वो ट्रांजेक्शन ब्रॉडकास्ट होगा, ब्रॉडकास्ट होने के बाद मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स को वैलिडेट करेंगे, राइट? ये कम से कम 10 से 15 मिनट का टाइम लेता है, राइट, एक ट्रांजेक्शन सक्सेसफुल बनाने के लिए. अगर मान लो कोई बंदा यूएस में बैठा हुआ है और मैं इंडिया में हूं, मुझे वो कुछ बिटकॉइंस ट्रांसफर करने वाला है, 15 मिनट के अंदर अंदर मेरे पास वॉलेट में अमाउंट आ जाएगा, राइट? सो यहां पर कोई बैंक नहीं है, राइट, कोई ऐसा नहीं है. और अगर आप कोई कुछ इस तरीके से कुछ ट्रांसफर करना चाहो तो बहुत सारे सिस्टम्स,
राइट, बहुत टाइम लगता है चीजों को करने के लिए। अगर कोई अमाउंट अगर यूएसए या कुछ सपोज इंडिया में लाने वाला है तो उसको 2-3 दिन भी लग जाते हैं वो अमाउंट को प्रॉपर आने के लिए सारे का सारा। ओके, सो बेसिकली कुछ ये सारी चीजें हैं। अगर आपका गवर्नमेंट्स में यूनिवर्सिटीज में आप देखते हो जनरली कैसे होता है कि मान लो मुझे यूनिवर्सिटीज में बहुत लोगों के पास जाली मार्कशीट होती है, राइट राइट, अगर ये पूरा का पूरा सिस्टम ब्लॉकचेन इंप्लीमेंटेड हो जाएगा तो आपको जाली मार्कशीट की पॉसिबिलिटी खत्म हो जाएगी, जाली मार्कशीट्स जो है उसकी पॉसिबिलिटी खत्म हो जाएगी। उसमें आप कोई, क्योंकि होगा क्या कि आपको जो मार्कशीट मिलेगी या जो भी रिजल्ट मिलेगा वो बिटकॉइंस सॉरी ब्लॉकचेन नेटवर्क्स में अटैच्ड है, राइट। अब वो पूरा एक पब्लिक लेजर है, पब्लिक लेजर सिस्टम है, वहां पर सब लोग इंफॉर्मेशन देख सकते हैं पर इंफॉर्मेशन को एडिट नहीं कर सकते हैं, और इंफॉर्मेशन इतनी ही दिखेगी जितनी उसको दिखानी चाहिए, राइट। मैं भी आपको दिखाता हूँ बिटकॉइंस के ट्रांजेक्शंस भी मैं आपको दिखाता हूँ अभी, राइट। आप देखोगे यहाँ पर सारे के सारे डेली के डेली कितने सारे ट्रांजेक्शंस हो रहे हैं वो मैं भी देख पाऊंगा, वो आप भी देख पाओगे, लेकिन वहां पर ये पता नहीं चल पाएगा कि किसने किसको ट्रांसफर की। हाँ, ये पता चलेगा ये ट्रांजेक्शन हुआ है, इतने अमाउंट का ट्रांजेक्शन हुआ है। तो बिटकॉइंस या सॉरी ब्लॉकचेन इज अ पीयर टू पीयर बराबर नेटवर्क ओपन लेजर सिस्टम। ओपन लेजर सिस्टम का मतलब ये है कि यहाँ पर सब इंफॉर्मेशन ओपनली है, राइट, दिखेगी लेकिन पूरी इंफॉर्मेशन नहीं दिखेगी, जितनी इंफॉर्मेशन एक्चुअल में पब्लिक को चाहिए उतनी इंफॉर्मेशन ही हमें दिखाना है, राइट। तो अगर आपके सारे रिजल्ट्स, अगर आपके सारे रिजल्ट्स अगर ब्लॉकचेन इंप्लीमेंटेड हो जाएंगे तो क्या होगा, आपके जो रिजल्ट्स मिलेंगे उसमें वैलिडिटी रहेगी, लाइक उसमें कोई फर्जी मार्कशीट लेके नहीं जा सकता है, राइट, क्योंकि ब्लॉकचेन में इंफॉर्मेशन एडिट करना पॉसिबल नहीं है, वो एक प्रॉपर सिस्टम से इंप्लीमेंटेड हो सकता है। तो यूनिवर्सिटी से रिलेटेड एग्जांपल मैंने आपको दिया। अब ये बिटकॉइंस क्या होता है मैं उसके बारे में आपको डिटेल में बता दूं, क्योंकि बिटकॉइन समझना इसलिए जरूरी है आपको क्योंकि ये इट इज अ फर्स्ट इंप्लीमेंटेशन ऑफ ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, राइट, ठीक है। सो बेसिकली बिटकॉइंस जैसे आप लोगों को पता है इट इज अ क्रिप्टो करेंसी, राइट, एक डिजिटल मुद्रा है, हिंदी में बोल सकते हो आप उसको, जैसे हमारे पास पेमेंट वॉलेट सिस्टम होता है उसी तरीके का बिटकॉइंस होते हैं, राइट। अभी इस ऑर्गेनाइजेशन बिटकॉइंस जो इसने भी लॉन्च किया इसको चलाने के लिए कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, राइट, ये ऑटोमेटेड प्रोसेस है, राइट। जैसा मैंने संतोषी नाकामोटो नाम का पर्सन जो बताया था उन लोगों ने ये लॉन्च कर दिया नेटवर्क को और ऑटोमेटिकली ये एल्गोरिथम इस तरीके का कोडेड है जो ऑटोमेटिक प्रोसेस कर रहा है, राइट। हम हमारी खुद की भी करेंसी बना सकते हैं, इसमें प्रॉब्लम नहीं है, बराबर, हम हमारी खुद की भी करेंसी बना सकते हैं, लेकिन तकलीफ हमको यही आएगी कि हमारी करेंसी में डिपेंडेंट कौन करेगा, भरोसा कौन करेगा, बराबर। बेसिकली अगर मैं आपको बोलूं कि मान लो मेरे पास एक कोई स्टोन है, कोई एक पत्थर है, राइट, अगर मैं आपके सामने आके ऐसा बोलूं कि भाई ये पत्थर की कीमत 10 रुपए है तो आप मानोगे क्या? नहीं मानोगे। पर अगर मैं यही ऐसा बोलूं कि 100 आदमी आके अगर आपको ऐसा बोले, 100 लोग आकर के ऐसा बोले कि भाई ये पत्थर की कीमत 10 रुपए है तो आप ये मानने लगोगे कि भाई हाँ ये पत्थर की कीमत 10 रुपए है। इसी तरीके से बिटकॉइन का फंडा है, राइट। जब बिटकॉइन 2008 में लॉन्च हुआ तब वहां पर कोई मतलब तब इसकी कीमत बहुत ही जीरो थी, राइट। अभी इतने लोगों ने इसमें पैसे लगा चुके हैं, इतने ट्रांजेक्शंस डेली के डेली हो रहे हैं, इसलिए उसकी वैल्यू बढ़ती चली जा रही है, इन्वेस्टर्स हैं उसमें बहुत सारे, इसलिए 2008 और अभी चल रहा है 2020, राइट। तो आप देखो टोटली 12 ईयर हो चुके हैं, 11 to 12 ईयर ऑलमोस्ट हो चुके हैं, राइट। तो उसमें इतने लोगों ने पैसे लगाए हैं इसलिए उसकी वैल्यू मार्केट में है, राइट। हम हमारा भी क्वाइंस बना सकते हैं, मैं अभी आपको डेवलपर सेक्शन में जाके दिखाऊंगा, आप अपना खुद का भी करेंसी डिजिटल करेंसी लॉन्च कर सकते हो, लेकिन अपने को प्रॉब्लम यहाँ पर ही आएगी कि हमारी जो करेंसी है उसकी वैल्यू में लोग कैसे उसको ट्रस्ट करेंगे, राइट। सो बेसिकली आप अपनी खुद की भी करेंसी लॉन्च कर सकते हो लाइक बिटकॉइंस, राइट। उसमें पूरा का पूरा एल्गोरिथम आपको मैं पूरा रिसर्च पेपर, आप ऐसा बिटकॉइंस रिसर्च पेपर गूगल में आप सर्च करोगे तो पूरा आपको एक पूरा रिसर्च पेपर मिलेगा जहां पर आप सारी की सारी चीजें सर्च कर सकते हो, ढूंढ सकते हो, आपको पूरा का पूरा कंप्लीटली पता चल जाएगा, एल्गोरिथम लिखा हुआ है, राइट। दूसरी चीज यहां पर मैं ये बता रहा हूं कि ये जो प्राइस इंक्रीज और डिक्रीज हो रही है, राइट, प्राइस जो इंक्रीज और डिक्रीज हो रही है बिटकॉइंस की, ये कर कौन रहा है? क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पर कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, कोई अथोराइज पर्सन नहीं है, तो ये चीज कर कौन रहा है, राइट। सो बेसिकली अगर मैं आपको ऐसा बताऊं कि ये जो प्राइसिंग और डिक्रीजिंग ये ऑटोमेटेड हो रहा है, ऑटोमेटेड मतलब एल्गोरिथम इस तरीके से राइट है कि जैसे ट्रांजेक्शन बढ़ते चले जाएंगे, राइट, ऑटोमेटिकली उसकी वैल्यू मार्केट में बढ़ती चली जाएगी, राइट। और जैसे ट्रांजेक्शन, सपोज मैं बिटकॉइन इन्वेस्टर हूं, राइट, मैंने आज 4 बिटकॉइन खरीद लिए और अगर मैं ऐसा सोच के बैठ जाऊं कि भाई मुझे अभी ट्रांजेक्शन नहीं करना है, जब मेरा बिटकॉइन बढ़ेगा, अमाउंट बढ़ेगा, तब मैं उसको बेच दूंगा,
राइट। अगर यही सोच के सब बैठ जाएंगे तो बिटकॉइन की कीमत जीरो हो जाएगी, क्योंकि वहां पर जितने ट्रांजेक्शन होते हैं उस हिसाब से उसकी वैल्यू बढ़ती चली जा रही है। और इसको वैल्यू को घटाने बढ़ाने का काम कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं कर रहा है, ये ऑटोमेटेड एल्गोरिथम प्रोसेस कर रहा है, क्योंकि उसमें ट्रांजेक्शन बेस्ड प्रोसेस है कि जैसे ट्रांजेक्शन बढ़ेंगे उस हिसाब से उसका इंक्रीजिंग डिमांड इंक्रीज होता जाएगा, ट्रांजेक्शन कम होंगे तो अपने आप उसका डिमांड डिक्रीज हो जाएगा। ये पूरा इस तरीके से सिस्टम वर्क करता है, राइट, जैसा मैंने आपको बताया। क्लियर? ओके, अब मैं आपको कुछ चीजें दिखा रहा हूं। जैसे जैसा मैंने आपको बताया था कि सही से सपोज आपको ब्लॉकचेन से रिलेटेड जानना है, ट्रांजेक्शन से रिलेटेड जानना है, सो आप यहां पर देखो ब्लॉकचेन इन्फो blockchain.com करके एक साइट है, जहां पर आप जाओगे यहां पर आपको देखो इतने सारे अलग अलग बिट अलग अलग क्रिप्टो करेंसीज है, इथेरियम है, बिटकॉइन कैश है, बिटकॉइन टेस्टनेट है, इतने ये है, उसमें से बिटकॉइन मोस्ट पॉपुलर है, राइट। अभी देखो मार्केट प्राइस क्या चल रही है, आपको दिख ही रहा होगा इंडियन रुपीस में क्या है, डॉलर्स में कुछ प्राइस है, किसे प्राइस बढ़ रही है, घट रही है, वो टोटली ग्राफ आपको यहाँ पर पता चल रहा है, राइट, ठीक है। अब यहाँ पर देखो लेटेस्ट ट्रांजेक्शन्स, बराबर 11:36 में देखो ये ट्रांजेक्शन हुआ है अभी ये जो ट्रांजेक्शन है, जैसे मैंने आपको बताया कि इट इज अ ओपन लेजर सिस्टम, इट इज अ ओपन लेजर सिस्टम का मतलब ये है कि यहाँ पर आपको ट्रांजेक्शन दिखेंगे, जैसे हम लोग हमारी नेट बैंकिंग में जाते हैं, नेट बैंकिंग में जाकर हमें हमारे ट्रांजेक्शन दिखते हैं, कोई थर्ड पर्सन मेरे ट्रांजेक्शन नहीं देख सकता, लेकिन यहाँ पर कैसा है कि आप ओपनली ट्रांजेक्शन आपको दिखने वाले हैं, आप यहाँ पर क्लिक करोगे, राइट, तो आपको ये पता चलेगा कि ये जो बिटकॉइंस आया, ये बिटकॉइंस किधर से आया, उसकी पूरी हिस्ट्री यहाँ पर आपको पता चलेगी। ये देखो इनपुट्स आउटपुट्स, बराबर, मतलब इन शॉर्ट जैसा मैंने आपको बताया था स्टार्ट में कि सपोज मेरे पास 10 रुपए है, अब ये 10 रुपए मुझे सपोज 20% दे रहा है, तो वो 20% के पास से 10 रुपए है, अब वो 10 रुपए 20% से किसके पास से आए, उसी तरीके से ये जो बिटकॉइन बनाना, राइट, ये जो बिटकॉइन बना, ये जो अभी जैसा मैंने आपको दिखाया अभी कि यहां पर आप देखोगे ये जो ट्रांजेक्शन हुआ है, ये ट्रांजेक्शन किससे हुआ है, किस बिटकॉइन से हुआ, उसकी पूरी की पूरी हिस्ट्री यहाँ पर डिटेल्स, डिटेल में कितने बजे हुआ, कितने बाइट्स का हुआ, कितना वेट है उसका, कितने बीटीसी ट्रांसफर हुए, बराबर, फीस कितनी लगी, ट्रांजेक्शन अमाउंट चार्ज कितना लगा, राइट, वो सारा का सारा है, पर बाइट्स कितना है, फ्री यूनिट्स कितना है, वैल्यू ट्रांजेक्शन, मतलब सारी चीजें यहाँ पर दी हुई है, पर यहाँ पर कहीं पर ऐसा नहीं दिया हुआ है कि भाई किसने किसको ट्रांसफर किए, खाली ट्रांजेक्शन इन्फॉर्मेशन है, ऑनली ट्रांजेक्शन इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पर ये कुछ भी ऐसा मेंशन नहीं है कि भाई ये चीज किसने किसको ट्रांसफर किया, इसीलिए मैं इसको क्या बोलता हूँ, ओपन लेजर सिस्टम। और ये नीचे जो इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है ये बताने की कोशिश कर रही है कि ये जो ट्रांजेक्शन हुआ है, इसमें जो बिटकॉइंस आए हैं उनका प्रीवियस हिस्ट्री, ये बिटकॉइन बना कैसे, मतलब ये बिटकॉइंस 10 रुपए है तो ये 10 रुपए 20% से है तो 20% के पास से कहां से आए, उसकी पूरी पूरी हिस्ट्री यहां पर आपको मिल जाएगी कंप्लीटली। Understood? तो ये पूरा का पूरा सिस्टम है, इसीलिए मैं उसको बोलता हूं पीयर टू पीयर ओपन लेजर सिस्टम। ओके, क्लियर। और ये है हैश वैल्यू जो मैं बात कर रहा था, इनक्रिप्टेड हैश वैल्यू, राइट। अभी ये ट्रांजेक्शन अभी सक्सेसफुल नहीं हुआ है, अनकन्फर्म दिखा रहा है, मतलब अभी ये ट्रांजेक्शन 11:36 में हुआ, राइट, अभी इसको क्या कर रहे हैं लोग कंफर्म करने के लिए, मतलब जितने भी अलग अलग कंप्यूटर्स होंगे ये इंक्रिप्ट, जो इंक्रिप्टेड हैश वैल्यू है उसको डिक्रिप्ट करने में लगे होंगे, राइट, इसमें से जो भी इसको डिक्रिप्ट कर लेगा, राइट, वो कंप्यूटर्स, बराबर, वो कंप्यूटर्स क्या करेगा, बाकी के नेटवर्क को बताएगा कि भाई ये जो ट्रांजेक्शन सक्सेसफुल हो गया है, नाउ यू कैन अपडेट इन ईच एंड एवरी मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स। ओके, तो कुछ इस तरीके से पूरा का पूरा सिस्टम है। दूसरी चीज आप यहां पर, ओके, अब एक इंपॉर्टेंट चीज मुझे और बतानी है, वो ये है कि जस्ट मिनट, मैंने एक जस्ट मिनट, हाँ ओके फाइन। सो बेसिकली जैसा मैंने आपको बताया कि भाई बिटकॉइंस के बारे में जस्ट डिटेल मैंने आपको दी और कहां से आप देख सकते हो, अभी ये मिलियंस ऑफ कंप्यूटर का चक्कर क्या है, जैसे मैंने आपको बताया कि इसका कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, तो मिलियंस ऑफ कंप्यूटर कौन है, कौन इसको मैनेज कर रहा है, राइट, ये वेबसाइट मैनेज करने वाला पर्सन कौन है जो सब इंफॉर्मेशन ऐसी दिखा रहा है। तो बिटकॉइंस में बेसिकली होता क्या है, इनकी एक कम्युनिटी बनी हुई है जो टैक्स सपोर्ट के लिए है बेसिकली,
राइट, एक अथराइज नहीं है, ट्रांजेक्शन को कंफर्म करना अनकंफर्म करना वो मैटर नहीं है उसका, राइट। दिस इज द जस्ट वन कम्युनिटी दैट हैंडल द बेसिक यू नो वर्क ऑफ यू नो बिटकॉइंस रिलेटेड, लाइक इंफॉर्मेशन कैसे पास करनी है, राइट, और मार्केटिंग कैसे करना है, वेबसाइट को कैसे मेंटेन करना है, ये बेसिक चीज हो गई जो वेबसाइट हैंडलिंग और मैनेजिंग हो रहा है, राइट। डेटा माइनिंग जो है, डेटा माइनर्स जिसको बोला जाता है, राइट, ये मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स होते क्या है, ये मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स हमारे ही होते हैं, हमारे से ही कोई एक मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स होते हैं जो उनको बोला जाता है डेटा माइनर्स। अब ये डेटा माइनर्स का चक्कर क्या है, मैं आपको समझाता हूँ, अच्छे से आप समझना। बेसिकली होता क्या है कि सपोज एक ट्रांजेक्शन हुआ, राइट, तो आप अपना खुद का कंप्यूटर भी डेटा माइनर्स में लगा सकते हो, राइट, पर प्रॉब्लम आपको यहां पर ही आएगी कि आपका जो कंप्यूटर है वो हाई कॉन्फ़िगरेशन का होना चाहिए, राइट। आप अपना खुद का कंप्यूटर्स भी डेटा माइनिंग में लगा सकते हो, बिटकॉइंस में लगा सकते हो, बिटकॉइन के ट्रांजेक्शन को सक्सेसफुल करने में लगा सकते हो। प्रॉब्लम आपको यहां पर ही आएगी कि आपका सिस्टम हाई कॉन्फ़िगरेशन का होना चाहिए। हाई कॉन्फ़िगरेशन इन द सेंस लाइक आपको एटलीस्ट आपको 4GB रैम वाला नहीं चलेगा, 8GB वाला, कम से कम 32 से 40GB रैम वाला पीसी हो, सर्वर पीसी हो जिसका अच्छा हाई कंप्यूटेशनल पावर हो, राइट, जो कि ट्रांजेक्शंस को, जो कि जो हैश वैल्यू है उसको डिक्रिप्ट कर पाए, राइट, और आप उसमें से भी पैसे कमा सकते हो। आप खुद के बिटकॉइंस, आप अपने सबसे, सपोज आपके पास कोई अच्छा कॉन्फ़िगरेशन का पीसी है, राइट, वो पीसी को आप डेटा माइनर्स में लगा दो। डेटा माइनर्स मतलब कौन होते हैं, डेटा माइनर्स मतलब वो लोग होते हैं जिनका कंप्यूटर, राइट, जो ट्रांजेक्शन होते हैं, राइट, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के अंदर उनको डिक्रिप्ट करके और ट्रांजेक्शन को सक्सेसफुल बनाते हैं, उन्हें बोला जाता है डेटा माइनर्स, राइट। आप अपने खुद के पीसी भी और अपने खुद का भी पीसी डेटा माइनर्स में लगा करके आप बिटकॉइंस अर्न कर सकते हो और कमा सकते हो, लेकिन आपके पीसी के पास इतनी कैपेसिटी होना चाहिए या इतना कंप्यूटेशनल पावर होना चाहिए, क्योंकि ऐसी होड़ बहुत ज्यादा है। अब पूरे वर्ल्ड में जैसे मैं मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स की बात कर रहा हूं, उसमें से मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स में से कोई एक कंप्यूटर ही उस ट्रांजेक्शन को सक्सेसफुल बनाता है। एक ट्रांजेक्शन सक्सेसफुल होने के बाद और जो कंप्यूटर उस ट्रांजेक्शन को सक्सेसफुल बनाता है उसी कंप्यूटर्स के ऑनर्स को ही बिटकॉइंस, कुछ पॉइंट्स बिटकॉइंस मिलते हैं। अब ये पॉइंट्स वाला वैल्यू कहां से आता है, मान लो मैंने 4 बिटकॉइन बी पर्सन को ट्रांसफर किए तो मुझे कुछ ट्रांजेक्शन अमाउंट तो देना पड़ेगा ना नेटवर्क में, तो वो जो ट्रांजेक्शन अमाउंट जो आपका कट रहा है, वही ट्रांजेक्शन अमाउंट जो कट रहा है, वो कटी हुई जो वैल्यू पॉइंट्स में जो भी आ रही है बिटकॉइन 0.00012 जो भी आ रहा है, वो बिटकॉइंस वो उस पर्सन को मिलेंगे जिसके पीसी ने, जिसके कंप्यूटर ने उस ट्रांजेक्शन को सक्सेसफुल बनाया है, राइट। तो आप खुद का पीसी भी बिटकॉइंस डेटा माइनर्स में यूज करा सकते हो, पर अपन को अपना पीसी हाई कॉम्प्लिकेशन का होना चाहिए, क्योंकि अगर आपका कंप्यूटर लो कॉम्प्लिकेशन का हुआ, 4GB 10GB 12GB 25GB रैम का हुआ, तो उसमें पॉसिबिलिटी कम हो जाएगी ट्रांजेक्शन को सक्सेसफुल बनाने के लिए। अब आपको कुछ नहीं करना है उसमें आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली क्या करना है, उसमें गूगलिंग करोगे तो आपको मिलेगा कि आप डेटा माइनर्स में कैसे ऐड हो सकते हो, राइट। पर बेसिकली मैं आपको बता दूं कि उसमें होता क्या है कि आपके सिस्टम के अंदर आपके पीसी में इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, कंप्यूटर कंटिन्यूअसली चालू होना चाहिए। दूसरी चीज, एक नेटवर्क, ब्लॉकचेन नेटवर्क आपके पीसी के अंदर इंस्टॉल होगा, राइट, और उसके बेस में वो ऑटोमेटेड प्रोसेस होगी, आपका कंप्यूटर ऑटोमेटिकली प्रोसेस होगा, इंक्रिप्ट डिक्रिप्ट करने की कोशिश करेगा हर बार, राइट, और जितने ट्रांजेक्शन वो सक्सेसफुल बनाता है उस हिसाब से आपको भी बिटकॉइंस मिल सकते हैं, राइट। तो ये होते हैं डेटा माइनर्स, राइट, और ये होते हैं मिलियंस ऑफ कंप्यूटर जो मैं बात कर रहा था। तो मिलियंस ऑफ कंप्यूटर किसके हैं, हमारे ही है, बराबर, कोई पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स नहीं है, राइट। तो जैसा मैंने आपको बताया कि ये ऑटोमेटेड प्रोसेस होती है, इसका कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, राइट। तो ये सारी की सारे सिस्टम्स हैं जिसके थ्रू वर्क हो रहा है। अंडरस्टूड, आई होप कि आपको समझ में आया होगा डेटा माइनर्स क्या कहलाता है, बराबर। डेटा माइनर्स मतलब वो लोग जो ट्रांजेक्शन को सक्सेसफुल बनाते हैं, जो भी ट्रांजेक्शन होता है उसको डिक्रिप्ट करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि एक से लेके मिलियंस ऑफ के बीच में से कोई भी एक डिक्रिप्ट वैल्यू निकालनी है, और जो सिस्टम सबसे पहले उसको डिक्रिप्ट कर लेगा वो एक सक्सेसफुल ट्रांजेक्शन लेगा, देन वो इन्फॉर्म करेगा बाकी के कंप्यूटर्स को कि प्लीज वैलिडेट दिस ट्रांजेक्शन इज कंप्लीटेड बाय मी एंड नाउ इट इज एक्यूरेट और नॉट,
तो बाकी के जो सिस्टम्स होंगे वो सभी उस इंफॉर्मेशन को वैलिडेट करने लगेंगे कि ये ओके है कि नहीं है। जैसे 50% नेटवर्क वैलिडेट होता है तो ऑटोमेटिकली सारे नेटवर्क में सेम इंफॉर्मेशन अपडेट हो जाएगी। अंडरस्टूड? तो बेसिकली कुछ इस तरीके से ब्लॉकचेन नेटवर्क्स में वर्क करता है। अब डेटाबेस की बात, डेटाबेस वर्सेस ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। तो जैसा मैंने आपको बताया कि आपने अभी जो भी हम लोग एकेडमिक्स में पढ़ रहे हैं वो है सेंट्रलाइज सिस्टम। सेंट्रलाइज सिस्टम का मतलब क्या होता है? दो तरीके के होते हैं, सेंट्रलाइज एंड डिसेंट्रलाइज, राइट? सेंट्रलाइज एंड डिसेंट्रलाइज एंड डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम्स, राइट? तो बेसिकली जो ब्लॉकचेन नेटवर्क है वो बेसिकली डिसेंट्रलाइज सिस्टम को फॉलो करता है। डिसेंट्रलाइज सिस्टम का मतलब ये होता है कि उसकी इंफॉर्मेशन एक पीसी में स्टोर नहीं है, उसकी इंफॉर्मेशन, वही इंफॉर्मेशन मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स में स्टोर होती है। हम लोग जो अभी पढ़ रहे हैं वो ऐसा होता है कि मान लो मैं फेसबुक का साइड लेता हूं, सपोज फेसबुक फॉलो द सेंट्रलाइज सिस्टम, उसका खुद का एक सर्वर है, खुद का एक मशीन है, कुछ सर्वर मशीन है जहां पर सारी इंफॉर्मेशन स्टोर है। उसमें से अगर वो सर्वर मशीन बंद हुआ या कुछ भी हुआ, राइट, तो या सर्वर डाउन हुआ या कुछ भी हुआ, तो पूरा इफेक्ट पड़ेगा पूरे नेटवर्क के ऊपर, राइट? सो बेसिकली यहां पर ब्लॉकचेन वर्सेस डेटाबेस का कॉन्सेप्ट ये है कि यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन स्टोर होगी वो डिसेंट्रलाइज मैनर में स्टोर होगी। अगर 4 कंप्यूटर बंद भी हो जाते हैं, 10 कंप्यूटर बंद भी हो जाते हैं, तो भी उसमें कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, आपका सिस्टम स्मूथ चलेगा। मान लो आपका सिस्टम डेटा माइनस में लगाया और आपका सिस्टम 10 दिन के लिए खराब हो गया, तो क्या उसको कोई फर्क पड़ने वाला है? नहीं, राइट? तो ये सारी चीजें हैं बेसिकली जो मैंने आपको बताई है। ओके, अब दूसरी चीज, अब मैं प्रैक्टिकली बात करता हूं कि अगर मान लो आपको ब्लॉकचेन आपके एकेडमिक्स में डालना है या कुछ ऐसा करना है या कुछ इंप्लीमेंट करना है तो इसमें होगा क्या, राइट? इसमें जैसा मैंने आपको बताया कि आपको अगर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, जैसे आप लोग PHP पढ़ते हो, .NET पढ़ते हो, जावा पढ़ते हो, राइट, ये सारी की सारी टेक्नोलॉजी आप पढ़ते हो, राइट, अब ये सारी की सारी जो टेक्नोलॉजीज हैं इनके सबके फ्रेमवर्क्स आते हैं। उसी तरीके से मान लो मुझे ब्लॉकचेन कुछ इंप्लीमेंट करना हुआ या ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जैसा मैंने आपको सारे प्रोजेक्ट्स अभी बताए थे ऐसा कुछ इंप्लीमेंट करना हुआ तो उसके लिए आपके पास कौन से फ्रेमवर्क होंगे, कौन सी लैंग्वेज होंगी, ये मैंने आपको लिस्ट किया हुआ है, आप देख पा रहे होंगे मेरे इस साइट के अंदर। दैट इज अ हाइपरलेजर, इथेरियम, मल्टीचेन, राइट, ये सारे के सारे सिस्टम्स हैं, राइट, जहां पर हम सब देख पा रहे हैं, राइट, ओके, फाइन। सो जस्ट मिनट। तो जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि ब्लॉकचेन के फ्रेमवर्क्स हाइपरलेजर है, इथेरियम है, जैसे PHP में आप लारावेल पढ़ोगे, कोऑर्डिनेटर पढ़ोगे, बराबर, ठीक है, इस तरीके से आपके हाइपरलेजर है, इथेरियम है, मल्टीचेन है, इरिस इंडस्ट्री है, R3 कोरडा करके है फ्रेमवर्क, ओपन ब्लॉकचेन है, ये सारे के सारे इतने सारे सब फ्री ऑफ कॉस्ट सिस्टम्स हैं, राइट, जिसमें आप पढ़ करके अपने प्रोजेक्ट्स, ब्लॉकचेन रिलेटेड प्रोजेक्ट्स इंप्लीमेंट कर सकते हो, राइट, और उसमें काम कर सकते हो। डेफिनेटली फ्यूचर में गवर्नमेंट्स इसको, इस ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजीज को बहुत सारे अलग अलग एरियाज में देख रही है, राइट, और इंप्लीमेंटेशन भी चालू है उसका, मोस्ट प्रोबेबली काफी जगह इंप्लीमेंट हो रहा है धीरे धीरे, राइट, और इसका यूज सिर्फ और सिर्फ ट्रांजेक्शन सक्सेसफुल बनाने के लिए नहीं है। जैसे मैंने आपको बताया एक पब्लिक रजिस्ट्रार का एग्जाम्पल दिया, वहां पर सिस्टम ही नहीं रहेगा, वहां पर क्या है, ऑटोमेटेड प्रोसेस हो जाएगी, राइट, ये जो बार बार इतने लोग केस कर रहे हैं इधर उधर वो सब झंझटी दूर हो जाने वाली है, राइट, राइट, क्योंकि वो केस करे, फिर केस के लिए कोर्ट में जाए, कोर्ट में फिर उसका टाइम इन्वेस्ट हो, कितना ज्यादा गवर्नमेंट्स का रिसोर्सेज इन्वेस्ट होता है, राइट, तो ये सारा का सारा पूरा का पूरा सिस्टम हट जाएगा अगर हम ब्लॉकचेन इंप्लीमेंटेड कर देंगे, राइट। तो ब्लॉकचेन का इंप्लीमेंट सिर्फ ब्लॉक बिटकॉइंस नहीं है, राइट, उसका आप यूज बहुत अलग अलग तरीके से भी कर सकते हो। आइडेंटिटी की जैसे मैं बात करूं तो मान लो बहुत बार कैसा होता है कि मान लो कोई पर्सन है, रह रहा गुजरात में है, पर है वो कहाँ का, राजस्थान का है, से सपोज गुजरात की भी उसके पास आइडेंटिटी है जहां पर वोटिंग कर सकता है, और राजस्थान की भी आइडेंटिटी है जहां पर वो वोटिंग कर सकता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, एक ही आइडेंटिटी होनी चाहिए जो थ्रू और पूरे सिस्टम में चलनी चाहिए। तो अगर ये सारा का सारा सिस्टम ब्लॉकचेन इंप्लीमेंटेड होगा तो आपको पूरा का पूरा प्रॉपर चीजें पता चलेगी, राइट, तो ये सब कुछ हम लोग ब्लॉकचेन इंप्लीमेंटेड कर सकते हैं, राइट। दूसरी चीज मैं आपको बताऊं, अगर आपको कुछ प्रैक्टिकली इसमें करना ही है, राइट, तो मैंने आपको यहाँ पर दिखाया होगा, यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको डेवलपर सेक्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर ये डेवलपर सेक्शन में आप क्लिक करोगे तो आपको पूरा का पूरा
APIs मिलेंगी बिटकॉइन डेवलपमेंट की, से सपोज आपको कुछ पेमेंट वॉलेट सिस्टम इंप्लीमेंट करना है बिटकॉइन का आपके प्रोजेक्ट के अंदर, कैसे वॉलेट सिस्टम होता है, हम लोग ऑनलाइन कॉमर्स के एप्लीकेशन ई कॉमर्स के एप्लीकेशन डेवलप करते हैं तो वहां पर हम लोग बहुत सारे पेमेंट वॉलेट सिस्टम इंप्लीमेंट करते हैं, आप बिटकॉइन बेस्ड वॉलेट सिस्टम भी इंप्लीमेंट कर सकते हो और वो आप किसी भी प्रोजेक्ट में इंप्लीमेंट कर सकते हो, आपको पाइथन चाहिए, जावा चाहिए, डॉटनेट चाहिए, रूबी चाहिए, पीएचपी नोट जो भी चाहिए, आप जिसमें भी आप कंफर्ट हो उसमें आप ये एपीआई का यूज करके और यहाँ व्यू डॉक्यूमेंटेशन में आप क्लिक करोगे तो आपको पूरा का पूरा स्टेप्स मिलेंगे कि कैसे हमें चीजें इंप्लीमेंट करना है, राइट। तो ब्लॉकचेन नेटवर्क बहुत ही सिक्योर होती है, उसको कोई हैक नहीं कर सकता है, पहली चीज तो ये है, राइट। तो ये चीज मैंने आपको बताई बेसिकली, राइट। और प्रैक्टिकली इंप्लीमेंटेशन भी मैंने आपको बताया, राइट, कि आप प्रैक्टिकली अगर आपको इंप्लीमेंट करना है तो और फ्रेमवर्क्स के साथ काम करना है तो हाइपरलेजर, और लैंग्वेज में आप यूज कर सकते हो सी शार्प लैंग्वेज। सी शार्प आप लोगों को पता होगी, अगर सी शार्प टेक्नोलॉजी के थ्रू, सी शार्प लैंग्वेज के थ्रू आप हाइपरलेजर को इंप्लीमेंट कर सकते हो और उसमें प्रॉपर तरीके से सीख सकते हो कि भाई ब्लॉकचेन क्या है एक्जेक्टली, राइट। तो मैंने आपको जस्ट ये इन्फॉर्मेशन दी ब्लॉकचेन से रिलेटेड, क्योंकि ऑडियंस यहाँ पर कुछ ऐसी है कि लाइक कुछ फर्स्ट ईयर के हैं, सेकंड ईयर के हैं, फाइनल ईयर के हैं, मिक्स ऑडियंस है, वी आर नॉट गिविंग टू मच टेक्निकल रिगार्डिंग दिस, राइट, ओके। दूसरी चीज, आप अगर कुछ फाइनल ईयर के स्टूडेंट हो, राइट, और अगर अपना करियर एस्टेब्लिश करना चाह रहे हो अच्छी टेक्नोलॉजीज में, ग्रोथ में, राइट, और ब्लॉकचेन रिलेटेड प्रोजेक्ट्स बनाना चाहते हो तो आप ब्लॉकचेन में प्रोजेक्ट्स बनाओ, क्योंकि मार्केट में ये बहुत है, जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, इंडस्ट्रियां हैं, दे आर वेलकमिंग टू द ब्लॉकचेन नेटवर्क। इट इज नॉट ओनली फॉर आर बिटकॉइंस एंड ऑल्स, इट इज ऑल्सो फॉर डिफरेंट डिफरेंट यू नो मैकेनिज्म, जैसा मैंने आपको एग्जाम्पल्स दिए उसमें आप ब्लॉकचेन इंप्लीमेंट कर सकते हो, राइट। दूसरी चीज, अगर आप डेटा साइंस में के साथ जाना चाहते हो तो डेटा साइंस में जा सकते हो, मशीन लर्निंग के साथ इंप्लीमेंटेशन करना चाहते हो तो मशीन लर्निंग के साथ इंप्लीमेंट कर सकते हो, क्योंकि ये सारी की सारी टेक्नोलॉजी आईओटी बेस्ड, जैसा मैंने आपको बताया, ठीक है। और दूसरी एक इंपॉर्टेंट चीज, अगर कुछ ज्यादा प्रोग्रामिंग आप कर रहे हो तो आप जावास्क्रिप्ट को चूज कर सकते हो, मार्केट में टॉप वनस लैंग्वेज जावास्क्रिप्ट चल रही है, जिसके बेसिकली मेजर चार फ्रेमवर्क सबसे ज्यादा पॉपुलर है, जैसा मैंने आपको बताया कि आप वेब प्लेटफॉर्म के लिए एंगुलर यूज कर सकते हो, रिएक्ट यूज कर सकते हो, एंगुलर जो है गूगल का प्रोडक्ट है, रिएक्ट जो है आप फेसबुक का प्रोडक्ट है, जिसमें आप बहुत सारी बहुत अच्छी एप्लीकेशन डेवलप कर सकते हो, वेब एप्लीकेशंस, इट इज अ जावास्क्रिप्ट फ्रेमवर्क बेसिकली। और इसी तरीके से मोबाइल प्लेटफॉर्म के लिए भी उन लोगों ने लॉन्च किया हुआ है, तो दैट इज रिएक्ट नेटिव एंड फ्लटर, राइट। रिएक्ट नेटिव अगेन फेसबुक का प्रोडक्ट है और फ्लटर अगेन गूगल का प्रोडक्ट है, मतलब आपको कोड एक जगह लिखना है, राइट। रिएक्ट नेटिव में सपोज आप एप्लीकेशन डेवलप कर रहे हो तो आपको कोड सिर्फ एक जगह लिखना है, राइट, आपको एक ही एप्लीकेशन बनानी है जो कि एंड्रॉइड में भी चलने वाली है और आईओएस में भी चलने वाली है, और ये बहुत ही सक्सेसफुल है। बहुत सारे हाइब्रिड प्लेटफॉर्म आए मार्केट में, मैं सुनता आ रहा हूँ कम से कम 4-5 साल से, आपने देखा होगा फोन गैप भी आया पर उतना मार्केट में नहीं चला, राइट, जमरीन स्टूडियो भी लॉन्च हुआ उतना मार्केट में नहीं चला जितना मार्केट में ये फ्लटर एंड रिएक्ट नेटिव चल रहे हैं, मोबाइल प्लेटफॉर्म की बात कर रहा हूँ, राइट। तो आप ये दो में से कोई प्लेटफॉर्म चूज कर सकते हो, रिएक्ट नेटिव एंड फ्लटर, उसमें पूरी की पूरी एप्लीकेशन बना सकते हो, मोबाइल एप्लीकेशन, और वेब प्लेटफॉर्म में अगर जाना चाहते हो या वेबसाइट डेवलपमेंट में जाना चाहते हो तो रिएक्ट एंड एंगुलर के साथ काम कर सकते हो, राइट। और हम लोग यहाँ पर ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं ऑलरेडी, जैसा मैंने आपको बताया हम लोग ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं, राइट। अगर आप इंटरेस्टेड हो कोई भी कैंडिडेट, राइट, तो वो सभी लोग सर से कम्युनिकेट कर सकते हो, राइट। जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ पर हमारे जो सर हैं अतुल सर करके हैं, राइट, वो अतुल सर से आप कम्युनिकेट कर सकते हो, राइट। यहाँ पर मैं सारी चीजें अतुल सर से रिलेटेड यहाँ पर मैं से सपोज मोबाइल नंबर मैं डाल देता हूँ यहाँ से, आई एम नॉट एबल टू, जस्ट आई एम पुटिंग मोबाइल नंबर ऑफ अतुल सर। अगर आपको सपोज मशीन लर्निंग से रिलेटेड इंफॉर्मेशन जानना है या मशीन लर्निंग से रिलेटेड चीजें डीप में समझना है या फ्री डेमो अटेंड करना है, राइट, तो आप सर को कम्युनिकेट कर सकते हो, राइट, या मुझे भी कम्युनिकेट कर सकते हो, राइट। मैं मेरा नंबर भी लिख देता हूँ 8306264644। आप कम्युनिकेट कर सकते हो, कोई भी डाउट हो आपको रिलेटेड टू टेक्नोलॉजी कि मुझे सर कौन सी टेक्नोलॉजी चूज करना चाहिए, राइट, तो आप ले सकते हो, और ये अतुल सर का नंबर है, राइट। अगर आपको कुछ फ्री में डेमो अटेंड करना है कोई पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी रिलेटेड से, सपोज जैसे आज मैंने आपको ब्लॉकचेन के बारे में समझाया, ऐसे कोई बंदा सपोज मशीन लर्निंग के बारे में जानना चाहता है, राइट, तो आप ये चीज कर सकते हो,
इनसे कम्युनिकेट कर सकते हो, दैट इज मिस्टर अतुल सर, वी आर रिलेशनशिप ऑफिसर ऑफ टॉप्स टेक्नोलॉजी, राइट, ओके, आप इनसे कम्युनिकेट करके सारी इन्फॉर्मेशन गेट कर सकते हो, राइट और अगर आपको कोई क्वेरी हो तो आप कुछ क्वेरीज आप इस लाइव चैनल कमेंट्स बॉक्स में डाल सकते हो, राइट, आई एम वेटिंग फॉर योर क्वेश्चंस। So, are we concluding the session, Neeraj sir? Yes, sir. Okay. So thank you very much, Neeraj sir, for a really wonderful session regarding the blockchain technology. I hope all the participants have the very much insights about how exactly the technology work. Also, sir, thank you very much for the career perspective introduction of the different technologies you have provided for the students and the professionals. I hope it will be very helpful to all of the participants. Okay, now I would like to ask participants if they have any questions, so that they can write into the chat box. We will forward your question to sir. So one of the question is from the engineering hacks. Is sir, Bitcoin is legal to use or not? नहीं, इट्स पर एक्चुअली मैं गवर्नमेंट्स जो अपनी गवर्नमेंट है, राइट, इंडियन गवर्नमेंट, इट्स नॉट एक्चुअली लीगल नहीं है वो एक्चुअल में, राइट, यहाँ पर हम इंडिया में यूज नहीं कर सकते उसको, क्योंकि होता क्या है कि अगर आपको इंडिया में यूज भी करना है तो आपको पे जैप जैप करके एक एप्लीकेशन आती है, दैट इज अ थर्ड पार्टी, जहां पर आप अपना रुपीज को बिटकॉइंस में कन्वर्ट कर सकते हो, बिटकॉइंस को रुपीज में कन्वर्ट कर सकते हो, लेकिन वहां पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन सारी डिटेल्स देनी पड़ती है, आपकी आइडेंटिटी चल जाती है, पता चल जाती है, सो दैट इज अगेन वन क्वेश्चन मार्क फॉर योर एक प्रॉब्लमेटिक चीज हो जाती है। तो अगर आपको कुछ बिटकॉइन इन्वेस्ट करना है, ऐसा कुछ करना है, तो आपको बाहर की कंट्री से जाकर के इन्वेस्ट करना पड़ेगा। Thank you very much for the answer. Any other questions from the participants, so that they can write on to the chat box? Yes, sir. One of the question is, sir, how Bitcoin is used with the combination with the AI and the machine learning? See, say suppose you are working, say suppose I am telling like Amazon, delivery system, a drone delivery system, if you listen, right? Amazon drone delivery system है, जहां पर चीजें पूरी ऑटोमेटेड है, जो Amazon ने लॉन्च किया है, राइट, जहां पर आप देखोगे तो IoT भी इंप्लीमेंटेड है, मशीन लर्निंग भी इंप्लीमेंटेड है, ब्लॉकचेन नेटवर्क भी इंप्लीमेंटेड है, राइट, इट डिपेंड ऑन द प्रोजेक्ट, राइट। ब्लॉकचेन क्या है, इट इज वन टाइप ऑफ डेटाबेस, जो इंफॉर्मेशन स्टोर करता है उसको अगर आप ब्लॉकचेन से रखोगे तो सिक्योर होगा, फिर आप उसके अंदर आप मशीन लर्निंग इंप्लीमेंट करो या आप डेटा साइंस इंप्लीमेंट करो, कोई दिक्कत नहीं, आप कर सकते हो उसको इजीली तरीके से। ओके, थैंक यू वेरी मच सर फॉर द बेटर एक्सप्लेनेशन ऑन दिस। So now I would like to thanks again Mr. Neeraj sir and the TOPS Technologies for their time for conducting this wonderful session on the blockchain technology. I would also like to thanks all the participants for their time for joining us onto the webinar. I would like to thanks our management, Dr. Subhash Technical Campus Management, our director Dr. Deepak Patel sir, for constantly supporting us for arranging such a webinar on the different recent technologies. So again, thank you very much all of you for your time. Have a great day. Thank you, sir. Thank you once again.